बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। मैं हूं हकीम रज़ा इलाही और आप देख रहे हैं हकीम रज़ा इलाही यूट्यूब चैनल। नाजरीन, आजकल पता है आपको कि बारिशों की जो आमद हुई है, बारिशों की आमद से कुछ अर्सा कबल जब कि बादल छाए हुए थे, एक रुत बनी हुई थी बारिश की, तो इसके बायस जो है आपने देखा होगा वेदर एकदम से चेंज हुआ। उससे पहले शिद्दत की गर्मी थी, शिद्दत की एक धूप थी, हिद्दत थी, और धूप में भी बड़ी शिद्दत थी। और उसकी वजह से फिर जब वेदर चेंज हुआ तो एक वायरस जो कि अमूमन इन दिनों में आता है, जिसे थ्रोड वायरस कहा जाता है एलोपैथिक ज़ुबान में, और जिसे हम हुर्फ़ आम में या आम जो फ़हम जो लोग हैं वो ख़वातीन कहती हैं गले आ गए, गले आना, टॉन्सिलिस का पैदा होना, जिसमें बच्चों को ख़ुसूसन खांसी, नज़ला, ज़ुकाम, बुखार, इस तरह की कैफ़ियत जो है वो पैदा होती हैं। और इसमें अमूमन जो है एंटीबायोटिक जो है वो ज़्यादा दी जाती है। मिसाल के तौर पे अगर घर में 3 या 4 बच्चे हैं या 1 या 2 बच्चे हैं, तो किसी एक को हुआ, वो ठीक हुआ, फिर दूसरे बच्चे को ये वायरस लग गया, तो इसे थ्रोड वायरस कहा जाता है। और ये चूँकि बहुत आम है और इसकी वजह से बच्चों को खांसी, नज़ला, ज़ुकाम ये बहुत रहता है। और ख़वातीन एक दिन भर की जो ख़वातीन की मामूलात की ज़िम्मेदारियाँ होती हैं घरेलू, एक तो वो पूरी करना होती हैं, और रात को फिर बच्चा जो है वो तंग करता है, तो फिर नींद आने में मसाइल पैदा होते हैं। इसकी वजह से फिर घरों में झगड़े भी होने शुरू हो जाते हैं ना। दिन भर काम किया, रात को जो है वो बच्चे ने सोने नहीं दिया, सुबह उठे तो मियाँ ने अगर कुछ कह दिया तो बस फिर टूट के पड़ जाना है उसको, है ना। तो ये एक चिड़चिड़ेपन का माहौल बना हुआ है। उसकी वजह ये भी है कि ख़वातीन की जो तबाही नींद है, जब वो पूरी नहीं हो पाती तो एक नफ्सियाती इफ़ेक्ट है, उससे एक चिड़चिड़ापन और गुस्से की कैफियत, ना समझ में आने वाली चीज़ों जो है उन पे गुस्सा आ रहा होता है। तो इस तरह की कैफियत है। इसमें एलोपैथिक में अमूमन जो साल्ट इस्तेमाल कराया जाता है, जिससे एज़िथ्रोमाइसिन कहा जाता है, इसके मुख्तलिफ़ फार्मूले हैं, मुख्तलिफ़ नाम है। एज़िथ्रोमाइसिन फार्मूला है, मुख्तलिफ़ नाम से जो है मेडिकल आती हैं, मेडिसन मेडिकल पे मिलती हैं। और इसके अलावा एमॉक्सिलिन है, इसके अलावा और दीगर भी सॉल्ट हैं जो इस्तेमाल कराए जाते हैं एलोपैथिक में, जैसे पाउडर के सिरप होते हैं, ये इस्तेमाल कराए जाते हैं। साथ में फिर बिरोफिन है, पैराडोल है, इस तरह की जो बुखार का टेम्परेचर कम करने वाली मेडिसिन होती हैं वो इस्तेमाल कराई जाती हैं। होम्योपैथिक में कैम्फर का यूज़ ज़्यादा किया जाता है। कैम्फर जो कि बुखार के हवाले से, और इसके अलावा भी दीगर कम्बिनेशन है, नेट्रप सल्फ वगैरह, वो भी यूज़ कराए जाते हैं। हर्बल में हर्बल चूँकि जब ये वायरस शुरू हुए थे, बहुत पुराना जो तरीक़ा इलाज था उसमें यही था कि गलों को जो है आप टॉन्सिलिस की जगह पे ख़वातीन जो है नरम हाथ से अंगूठे और उंगली की मदद से कोई ऑयल लेके यहाँ गले को प्रेशर देती थी, कि मखसूस किस्म का, वो हर ख़वातीन नहीं देती, जो इसकी प्रेशर पॉइंट को समझती हैं वही इस जगह पे प्रेशर देती है, और उसकी वजह से बच्चे को काफ़ी सुकून मिल जाता है और काफ़ी हद तक उसका जो बुखार है वो भी कम होता है, और गले निगलने में और दूध पीने में बच्चे को दिक्कत जो है वो नहीं होती। असल में होता यूँ है, जब टॉन्सिलिस होते हैं तो नाक बंद होती है, बच्चा फीडिंग जो कर रहा होता है वो उसके लिए काफ़ी मुश्किल होती है, क्योंकि फीडिंग उसने मुंह से कर रही है, नाक बंद है, तो सांस लेने में एक दिक्कत की कैफियत पैदा होती है। तो दूसरा ये होता है कि ख़वातीन क्या करती है कि टॉन्सिलिस को दबाती है हलक में उंगली डालकर, जो कि इंतहाई ख़तरनाक है। इंतहाई ख़तरनाक इसलिए है कि अगर इससे फ़ायदा होता है, लेकिन इंतहाई ख़तरनाक इसलिए है कि जब ये एक दफ़ा अव्वल हो जाए, 1 या 2 दफ़ा, तो फिर आदत ये हो जाती है कि जब तक आप वहाँ पर प्रेशर नहीं देंगे तो वो ठीक नहीं होगा। एलोपैथिक में अमूमन जो है एक स्टिक लेके उसमें ग्लिसरीन और कॉटन वगैरह टच करके वो भी हलक के अंदर डाल के टॉन्सिलिस को दबाया या प्रेशर दिया जाता है, तो उससे भी फ़र्क तो पड़ता है, लेकिन फिर बार बार यही अमल करना पड़ता है। तो इसके लिए एक तो होम्योपैथिक मेडिसिन जो कि बहुत अच्छी है, जिसे नेट्रम मयूर कहा जाता है, जो कि आप 3x पावर में 2-2 टैबलेट, अगर 3 साल का बच्चा है, सुबह दोपहर शाम दें। मीठी टैबलेट होती हैं, टॉन्सिलिस को 3 से 4 दिन में ख़त्म कर देती हैं, और इसके साथ साथ बुखार भी ख़त्म हो जाता है। नेट्रम म्यूर ख़ुसूसन गले के टॉन्सिलिस के हवाले से होती है। हाँ, बड़े जो लोग हैं
वो ज़्यादा पोटेंसी में इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, 200 में भी इसको ले सकते हैं। अब आ जाए जी एलोपैथी की तरफ। तो एलोपैथिक में साल्ट है, आप एक स्पेशलिस्ट के पास गए, 3 दिन 4 दिन 5 दिन आपने मेडिसिन इस्तेमाल कराई, फ़ायदा नहीं हुआ, बच्चे के हवाले से वैसे भी वालिदैन परेशान होते हैं, फिर दूसरे डॉक्टर के पास ले गए। ये ना करें, इससे बेहतर यही है कि आप दोबारा उसी के पास जाएं। उससे ये होगा कि उस डॉक्टर को ये पता है कि मैंने आपको एमोक्सिलिन साल्ट दिया था, अब मैंने आपको ये वाला साल्ट देना है, वो चेंज करेगा। क्योंकि इस दौरान में आप 2-3 विज़िट या 1-2 विज़िट कर चुके होते हैं, तो मुआलिज मरीज़ को समझ जाता है। तो एकदम से डॉक्टर को जो है, एक तो वो चेंज ना करें और दिखाएं। जैसे चाइल्ड स्पेशलिस्ट है तो बच्चों का जो डॉक्टर है मखसूस उसी को दिखाएं, ना कि आप आम फिजिशियन से ख्वार हो के फिर बाद में चाइल्ड स्पेशलिस्ट के पास पहुँचें। हर्बल में आ जाए जी हम। हर्बल में इसकी बेहतरीन रेसिपी है, बेहतरीन नुस्खा जात हैं और आप घर में बनने वाले हैं, आप आसानी से बना सकते हैं। आपने लेना है जी 1 कप पानी और उसमें आपने दालचीनी का टुकड़ा 1 इंच के करीब जो है वो उसमें डालना है। अदरक जो है वो भी 1 इंच के करीब उसमें डाल दें। उसमें सौंफ आधी चम्मच डालें और अगर नज़ला बह रहा है तो आधी चम्मच उसमें खसखस की डाल दें। इसको आप बॉयल करें, 2-3 दफ़ा जब बॉयल हो जाए तो इसको छान लें। इस छने हुए में गरम 2 चुटकी 2 पिंच के करीब आप इसमें हल्दी शामिल कर दें। हल्दी शामिल करने के बाद फिर इसको छाने नहीं, फिर आप जो है इसको नीम गरम, बड़े लोग जो है वो नीम गरम 1-1 कप सुबह दोपहर शाम पी सकते हैं। बच्चे हैं तो उनको आप इसमें चीनी या शहद मीठा करके बच्चों को 1 चम्मच 2 चम्मच दिन में 3 साल का, साल का, 1.5 साल का अगर बच्चा है तो 1 चाय का चम्मच दिन में 3 बार दें। 3 साल का है तो 2 चम्मच दे दें। इससे बड़ा है तो इससे ज़्यादा भी दे सकते हैं। इसके कोई ज़िमनी साइड इफ़ेक्ट या कोई ऐसे मामलात नहीं है। अगर बच्चों को उल्टी वगैरह की कैफियत है तो इसमें सौंफ भी आप इसमें बढ़ा सकते हैं, सौंफ की मिकदार भी, तो इंशाअल्लाह ताला इससे बहुत फ़र्क पड़ेगा। अब आ जाए जी बुखार की तरफ। ये खांसी, नज़ला, ज़ुकाम और टॉन्सिलिस के लिए ये रेसिपी है। और दूसरी बात ये कि रोगन बाबूना या कोई सा भी ऑयल जो घर में मौजूद है पकाने वाला, उसको आप थोड़ा सा गर्म करें 1-2 चम्मच की मिकदार में, उसमें थोड़ा सा पिंक सॉल्ट, जिसे लाहौरी नमक कहा जाता है या पत्थर वाला नमक, लाल नमक कहा जाता है, वो आप 2-3 पिंच 1 चम्मच ऑयल में, नीम गर्म ऑयल में डाल के और गले की इस जगह पे मालिश करें। बच्चों को यहाँ मालिश नहीं करनी है, बच्चों को मालिश करनी है तो फिर उनसे करवाएं जो इस प्रेशर पॉइंट को जानते हैं। और दूसरा, बच्चे की पीछे जो गुद्दी होती है, गर्दन जहाँ ख़त्म होती है, जहाँ से सर स्टार्ट होता है, इसके बीच में जो स्टम्प बना हुआ है यूँ करके, इसमें अंगूठे की मदद से हल्का सा ऑयल लेके इस जगह पर अगर आप 2-3 दफ़ा बच्चे को उल्टा लिटा के ऐसे प्रेशर देंगे गर्दन वाले हिस्से पे, तो उससे भी बच्चे का जो हलक गिरा होता है वो ऊपर आ जाता है और बच्चे को निगलने में जो है वो दिक्कत नहीं होती और वो 2-3 बार ये अमल करने से बच्चा ठीक हो जाता है। तो अब आ जाए जी बुखार की तरफ। बुखार के लिए आप बने बनाए जो ब्रांड हैं उनमें से आप जो ले सकते हैं, जिसमें टाइफेक्स सिरप है करशी का, अब जो कि बहुत अच्छा है। टाइफेक्स है तो टाइफाइड का, लेकिन उसके फार्मूले में खाकसी, उराब, मुनक्का, गुलबनफ्शा, वृक्ष, मुलेठी, इस तरह की चीज़ें हैं, गाउज़बान वगैरह है, जो कि आपके लंग्स के लिए, चेस्ट के निज़ाम के लिए बहुत अच्छा है तो वो टाइफाइड के लिए, लेकिन चेस्ट के हवाले से बहुत अच्छा है। इसके अलावा जो है और भी मुख्तलिफ सिरप है, स्वाज़ोल भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं। करशी का कोरेज़ कूल सिरप है वो इस्तेमाल करा सकते हैं बच्चों को। जिन बच्चों को रात को सोते हुए शदीद किस्म की खांसी उठती हो, वो कोरेज़ कूल अगर करशी का इस्तेमाल करेंगे तो बहुत अच्छा है। इन सिरपों पे कोई भी नींद आवर चीज़ या दवाई जो है वो शामिल नहीं है। तो बुखार के हवाले से ये सिरप इस्तेमाल कराएं बच्चों को। बड़े जो है वो ले सकते हैं, गिलो जड़ी बूटी है 3 ग्राम ले लें, और उनाब के दाने 3 ग्राम ले लें, इजवाइन देसी 3 ग्राम ले लें, सौंफ 3 ग्राम ले लें। ये 1 प्याला रात पानी का लेके उसमें रात को भिगो के रख दें, सुबह हल्का सा बॉयल करके छान के पी लें। और अगर एमरजेंसी में करना है तो आपने 2 कप पानी में इन चीज़ों को पकाना है। जब आधा पानी रह जाए तो उसको छान के ठंडा करके उसमें गुड़, मिश्री, चीनी या फीका भी जो है वो, आप शुगर के मरीज़ हैं तो फीका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये दिन में 3 बार अमल करें तो इससे आपका जो बुखार है वो बहुत हद तक जाएगा और पसीना भी आएगा इससे, तो इंशाअल्लाह ताला आप ठीक हो जाएंगे। ये कुछ ज़रूरी मालूमात थी, मैंने सोचा कि आप तक पहुँचा दूँ। चैनल अच्छा लगे तो शेयर कीजिएगा, दुआओं में याद रखिएगा।
बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर दबाइएगा। अल्लाह निगहबान।